अस्सलाम वालेकुम। मैंने A72 का गिलास मंगवाया है JY कंपनी का। तो इसकी क्वालिटी बाहर तो बहुत अच्छी लग रही थी, लेकिन गिलास लेमिनेट करने से पहले मैंने इसको चेक किया अच्छी तरह से, तो उसमें डस्ट बहुत ज़्यादा विजिबल नज़र आ रही है। तो मतलब इतनी हल्की क्वालिटी का गिलास तो नहीं होना चाहिए। सस्ते के चक्कर में जो जो दिल करता मंगवाए जाते हैं।